अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो मैं अपने चैनल बकरी वाला पर आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। तो दोस्तों, काफ़ी दिनों के बाद आया हूँ एक नई वीडियो के साथ, जिसमें मैं आपको बताऊँगा कि न्यूजीलैंड में किस तरह यानी दुम्बों की फार्मिंग की जाती है और उनसे क्या क्या फ़ायदे लिए जाते हैं और किस चीज़ के लिए यानी किस मकसद के लिए वहाँ इन्हें पाला जाता है और किस तरह नहीं इतने बड़े लेवल पर वहाँ पर फार्मिंग की जाती है। तो दोस्तों, आपका कीमती वक्त ज़्यादा ज़ाया नहीं करते तो चलते हैं सीधा अपनी वीडियो की तरफ और देखते हैं कि न्यूजीलैंड में यानी बाहर के ममालिक यूरोप वगैरह में किस तरह यानी फार्मिंग की जाती है। तो चलते हैं दोस्तों सीधा अपनी वीडियो की तरफ।